इजराइल में कयामत है। ऐसा हमला ईरान ने किया कि अब चारों तरफ कयामत है, आग की बारिश है। ईरान ने इजराइल पर आग की बारिश कर दी। कमाल यह है कि अब आयरन डोम नजर नहीं आया। अमेरिका का एरो 3 एयर डिफेंस सिस्टम जो अंतरिक्ष से मिसाइलें रोक लेता है, वो भी पागल हो गया और वो भी ईरान की हाइपरसोनिक मिसाइलों को नहीं रोक पाया। ईरान ने पूरी ताकत से तीसरी वेव का यह हमला किया। कहा जा रहा है कि जिसमें यमन के हुतीज ने भी ईरान के साथ मिलकर हमला किया है और यह हमला ऐसा हुआ कि इजराइल के डिफेंस सिस्टम कभी इधर रोकने की कोशिश कर रहे थे, कभी इधर से रोकने की कोशिश करे तो उधर से मिसाइल आ जाए, उधर मिसाइल रोकने की कोशिश करे तो इधर से मिसाइल आ जाए। चारों तरफ से इजराइल के ऊपर दबादब आग की बारिश हुई, जिसके बाद जो भारी तबाही इजराइल के अंदर हुई मैं आपको दिखाने वाला हूं। देखिए। 그래, 맞수. 네, אלוהים הציל אותי עולם. שוב. ईरान के इस हमले में इजराइल में 20 यहूदी बुरी तरह से घायल हैं, जिनको तुरंत अस्पताल शिफ्ट किया गया। तबाही का ऐसा मंजर, यहूदियों में भगदड़, यहूदी वैसे ही डरपोक, सेटलर्स वैसे ही डरपोक। ऐसे में ईरान की मिसाइलों को गिरता हुआ देखकर उधर मिसाइलें गिर रही थी, इधर आले यहूद की टट्टियां गिर रही थी, उधर इजराइल पर मिसाइल और आग की बारिश हो रही थी और इधर सेटलर्स का मूत निकल रहा था। आइए दिखाता हूं कि कुछ और मिसाइलें जब इजराइल पर गिर रही थी तो मंजर कैसा था। المللی می شود این ارث خمینی
ब्रेकिंग न्यूज में फिलहाल के लिए इतना ही। रिपोर्ट को शेयर कीजिए, दुआओं में याद रखिए। जय हिंद।